अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फैसल फूड पंजाब पाक। व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप जहां होंगे खुश होंगे, इसी तरह खुश रहें और सलामत रहें। आज हम आपके लिए एक कहवे की रेसिपी लेके आए हैं, जो कि आपको पता है कि मौसम चेंज हो रहा है और मौसम के चेंज होते ही बहुत सारे मसाइल इस तरह से, जैसे नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गला ख़राब और इस तरह के इश्यूज़ आ रहे हैं। तो उसके लिहाज से हमने एक कहवा तैयार किया है जिससे आपका नज़ला और ज़ुकाम चुटकी में ठीक हो जाएगा। तो इसके लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है, 1 टेबलस्पून हमने सौंफ ली है, एक हमें अदरक का टुकड़ा चाहिए, एक हमें मुलट्ठी का टुकड़ा चाहिए, 3 हमें लौंग चाहिए, दालचीनी की एक स्टिक चाहिए। अब हम आपको इसकी मेकिंग बताएंगे। सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, फ्लेम ऑन करेंगे। अच्छा, ऐसा है कि ये जो हमारी रेसिपी है, इसमें हमने 2 कप जो हैं वो कहवा तैयार करना है। उसके लिए हमने 3 कप पानी लिया है, उसको हमने बॉयल कर लेना है। जैसे पानी को बॉयल आएगा तो हमने जो आपको सारी की सारी चीज़ें बताई थी वो हम इसमें डाल देंगे। और इनको हम 10 मिनट तक हम इसको लो फ्लेम पे कुक करेंगे। इस तरह से फ्लेम हमने लो रखनी है। देखें, 10 मिनट हो गए हैं और इस तरह से आप देख सकते हैं कि 2 कप हमारा कहवा रह गया है और बहुत ही अच्छा सा इसका कलर आया है। अब हम इसको सर्व करेंगे। लीजिए व्यूअर्स, बहुत ही खुश जायका और बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव हमने ये कहवा तैयार किया है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह 2 से 3 बार पीने से ही आपका नज़ला और ज़ुकाम और सांस की जो तंगी है वो बिल्कुल अल्लाह के हुक्म से ठीक हो जाएगी। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो हमारी इस रेसिपी को लाइक और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल फैसल फूड्स पंजाब पाक को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।